सो गाइस, ये जो पूरा पीसी बिल्ड है 55,000 रुपीज का एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड है। सो अनसर इसमें हमने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? इसमें हमने यूज कर रहा है इंटेल का i5 14 जनरेशन का 14400F कॉस्टिंग 12,700। ग्राफिक कार्ड की बात करें तो MSI का RTX 3056 GB का जो वेरिएंट है कॉस्टिंग 16,000। रैम कॉर्सर की 16 GB DDR5 कॉस्टिंग 3850। स्टोरेज की बात करें तो क्रूशियल की 1 TB यूज कर रहे हैं, इसमें कॉस्टिंग 4600 ओनली। पावर सप्लाई की बात करें तो गीगाबाइट की 550 सिल्वर रेटेड पावर सप्लाई कॉस्टिंग 3500। मदरबोर्ड की बात करें तो B760 बॉम्बर वाईफाई कॉस्टिंग 11,400। कैबिनेट की बात करें तो कोको स्पोर्ट्स 110 नोवा मॉडल है, ये कॉस्ट कर रहा है 2600। व्हाइट कलर में, ब्लैक चाहिए तो ब्लैक भी मिल जाएगा। ओके, टोटल पीसी बिल्ड का सर क्या दिस होगा? इज कॉस्टिंग 55,000। तो वैसे अगर कोई पूरा पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप अनसर कंप्यूटर शो को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। अनसर का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।